वेलकम टू व्हाट आई ईट इन अ डे। मेरे दिन की शुरुआत होती है गर्म पानी के साथ, जो मैंने शूट नहीं किया। गर्म पानी पीने के बाद फिर मैंने पी चाय और साथ में मैंने लिए बिस्किट। डेली मैं बिस्किट नहीं लेती हूँ, डेली सिर्फ मैं चाय ही पीती हूँ। एंड फिर लंच में मैंने खाया मूली के परांठे एंड साथ में था दही, जो बहुत टेस्टी थे। ये था मेरा लंच। फिर शाम को मुझे छोटी मोटी भूख लगी तो मैंने फन फ्लिप्स के पफ्स खाए इन द फ्लेवर खट्टा मीठा। ये मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किए तो मुझे काफ़ी अच्छे लगे, चटपटा फ्लेवर था इसका। फिर डिनर में मैंने खाए राइस एंड साथ में बनी थी कुल्थ की दाल, साथ में मैंने मिर्ची भी ली थी।